गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो आप सब। तो आज हम अपना जीके का नेक्स्ट चैप्टर शुरू करते हैं। क्या नाम है इसका? इंटेलिजेंट बर्ड्स एंड एनिमल्स। जैसे आप सबने सुना होगा, जैसे ह्यूमन बीइंग्स होते हैं, जो इंसान होते हैं वो इंटेलिजेंट होते हैं, है ना। ऐसे ही कुछ बर्ड्स और एनिमल्स भी इंटेलिजेंट होते हैं, ह्यूमन बीइंग्स से भी ज़्यादा इंटेलिजेंट वो माने जाते हैं। या फिर ये कह सकते हो कि जो उनका जो ब्रेन है वो इतना ज़्यादा शार्प होता है, इतना ज़्यादा स्मार्ट होता है। Humans are the smartest being on our planet for sure, but there are some other creatures as well which have extraordinary intelligence and abilities. हम सब ये मानते हैं कि इस प्लेनेट में जो ह्यूमंस है सबसे ज़्यादा स्मार्ट है, लेकिन कुछ ऐसे क्रिएचर्स हैं जैसे बर्ड्स एनिमल्स हैं जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, जिनके अंदर इंटेलिजेंस है और एबिलिटी है। ठीक है, वो ऐसे एनिमल्स, ऐसे बर्ड्स में आए जाके है कि उनके अंदर इतनी जगह कैपेबिलिटी है और इतना जो उनका जो माइंड है, उनका जो ब्रेन है वो इतना जगह शार्प है, इंटेलिजेंट है। तो कुछ बर्ड्स और कुछ एनिमल्स के नाम आज इसमें हम जानेंगे। Read about the following given animals and birds and write their names in the blanks provided using this clue box. तो यहाँ नीचे कुछ बर्ड्स और एनिमल्स के आपको नाम दे रखे हैं, उसको हमें फिल करना है। तो सबसे पहले क्या है ये? इस बर्ड को बोला जाता है क्रो। क्रो मतलब कौवा। ठीक है। एनाटॉमी ऑफ दिस बर्ड्स ब्रेन इज वेरी सिमिलर टू दैट ऑफ द ह्यूमन ब्रेन। माना जाता है जो ये क्रो है, जो उसका ब्रेन है, जिसके वजह से स्ट्रक्चर बनाया गया है इसके ब्रेन का, बिल्कुल सिमिलर है। किसके सिमिलर है? ह्यूमन ब्रेन के सिमिलर ये माना जाता है कि जिस तरह का ह्यूमन का ब्रेन है, दिमाग है, ठीक उसी तरीके से क्रो का जो ब्रेन है उसका स्ट्रक्चर किया गया, उसको बनाया गया है। सेकंड नंबर पे क्या है? सेकंड नंबर पे है पैरेट। इट हैज़ द कैपेसिटी टू डू मिमिक्री एंड इट कैन कॉपी ह्यूमन साउंड्स। अब जो ये पैरेट है, इसके अंदर इतनी क्षमता है कि वो किसी भी चीज़ की एक्टिंग, मिमिक्री मतलब किसी चीज़ की एक्टिंग करना। ठीक है, जो पैरेट है वो उसके अंदर इतनी एबिलिटी है, इतनी कैपेसिटी है उसके अंदर कि वो किसी भी चीज़ की मिमिक्री कर सकता है। और इवन जो हम जैसे ह्यूमंस बीइंग्स की जो आवाज़ होती है उसको भी वो कॉपी कर सकता है। ठीक है, तो इसका नाम है पैरेट। नेक्स्ट क्या है? जो थर्ड नंबर पे हमें दे रखा है ये भी बिल्कुल पैरेट जैसे दिख रहा है, लेकिन कैसे कलर का है? ग्रे कलर का है, इसलिए इसका नाम है अफ्रीकन ग्रे पैरेट। अफ्रीकन बोला गया तो ये कहाँ पे मिलेंगे आपको? अफ्रीका में। ठीक है, अफ्रीकन ग्रे पैरेट। It is one of the most intelligent of bird with an excellent memory. जो ये बर्ड है अफ्रीकन ग्रे पैरेट, ये माना जाता है जो इसका जो ब्रेन है इतना ज़्यादा एक्सीलेंट है, इतना ज़्यादा वो शार्प है, इतना ज़्यादा वो उसके अंदर इतनी इंटेलिजेंसी है उसके अंदर। ठीक है, इतना इंटेलिजेंट ये माना जाता है ये रहा पैरेट, कि इसकी मेमोरी बहुत ज़्यादा शार्प है, किसी चीज़ को जल्दी कैच कर लेता है। अब फोर्थ नंबर पे क्या है? ये आप सबने देखा भी होगा, इस डॉग का नाम है लैब्राडोर डॉग। आप सब इसको लैब्राडोर के नाम से भी इसको जानते हो, है ना। ये आप सबने डॉग देखा भी होगा। इट कैन लर्न न्यू स्किल्स ईजिली एंड इज क्विक टू रिस्पॉन्स टू ह्यूमन ट्रेनिंग। जो ये लैब्राडोर डॉग है, ये कोई भी नई स्किल्स होता है उसको आसानी से सीख लेता है, और जो भी ह्यूमन ट्रेनिंग होती है, जो इंसानों की ट्रेनिंग की जाती है उसमें ये जल्दी रिस्पॉन्स करता है। ठीक है, आप सबने इसको देखा भी होगा, इस टाइप के जो डॉग्स होते हैं उनको पुलिस में भी रखा जाता है ना, ताकि वो
पुलिस की हेल्प कर सके, उनको ट्रेनिंग दी जाती है, उनके ना बहुत सारी स्किल्स सिखाई जाती है। जैसे जो आर्मी के लोग होते हैं उनको चीज़ें सिखाई जाती है कि किसके लिए ऊपर चढ़ना चाहिए, किसके लिए झुक के चढ़ना चाहिए, कैसे ट्रेनिंग दी जाती है उनको। सेम वैसी ट्रेनिंग इन डॉग्स को दी जाती है और ये इनके अंदर इतनी कैपेबिलिटी है कि वो जल्दी उस चीज़ को सीख लेके और जो भी ट्रेनिंग होती है तो जल्दी रिस्पॉन्स करते हैं और कोई भी नई स्किल्स होगी उसको वो जल्दी कैच कर लेते हैं। ठीक है, ये है लैब्राडोर डॉग। 5th नंबर पे डॉल्फिन। इट हैज़ अ एबिलिटी टू रिकॉग्नाइज इटसेल्फ इन अ मिरर। तो जो डॉल्फिन है उसके अंदर इतनी क्षमता है कि वो अपने आप को एक सामने मिरर लगा होगा शीशा का, उसमें भी अपने आप को रिकॉग्नाइज कर सके, अपने आप को जान सकती है, उसमें भी पहचान सकती है अपने आप को, जैसे ह्यूमन बींग्स करके इस टाइप के। सेम यही चीज़ आप एनिमल्स में भी देख सकते हो कि वो मिरर के सामने अपने आप को रिकॉग्नाइज कर पा रही है, इसके अंदर उसकी क्षमता है। एलिफेंट। 6 नंबर पे हमारा एलिफेंट। इट यूजेस इट्स ब्रेन टू क्रिएट एंड मेक सोशल इंटरेक्शन। तो एलिफेंट के पास जो ब्रेन होता है वो नई नई चीज़ें क्रिएट करता रहता है और एक सोशल इंटरेक्शन बना के चलता है, मतलब दूसरे लोगों के साथ मिलकर उनके साथ इंटरेक्शन करके। सोशल इंटरेक्शन मतलब एक दूसरे से मिलना। ठीक है, जो एलिफेंट है एक दूसरे से मिलता है ना, उनसे इंटरेक्ट करता है जैसे एक ह्यूमन बींग्स करता है ना, उसी टाइप से ये एलिफेंट भी ये करता है। डीप ड्राइव। Parrot and the Corvidae family, consisting of a crow, raven and jay, are considered the most intelligent of birds. जैसे एक फैमिली होती है, जैसे हमारी फैमिली होती है, हमारी फैमिली में मदर होते हैं, फादर होते हैं, सिस्टर, ब्रदर, है ना, ये सब होते हैं, अंकल आंटी, है ना। सेम ऐसे ही जो एनिमल्स होते हैं, जो बर्ड्स होते हैं, उनकी भी एक फैमिली होती है जिस पे उनको रखा जाता है। जैसे पैरेट और इसमें क्या बोला गया, कॉर्विडे फैमिली है जिसके अंदर क्रो आते हैं, रेवेंस आते हैं और जैसे बर्ड्स इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। और माना जाता है जो ये फैमिली है, ये वाली पैरेट्स और कॉर्विडे फैमिली, ये बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट फैमिली में आती है। ठीक है, मोस्ट डॉग्स अंडरस्टैंड द बेसिक फ्रेंच 6 बट दे कैन इवन लर्न मोर देन 100 वर्ड्स। कुछ डॉग्स ऐसे हैं जो बेसिक चीज़ें भी सीख लेते हैं। जैसे आप डॉग को बोलोगे, जिनके यहाँ पे डॉग होगा, जो जिनके यहाँ पे पेट होगा डॉग, अगर वो उनको इतना ट्रेन कर देते हैं कि अगर आप बोलोगे सिट तो वो बैठ जाएगा, आप बोलोगे अप तो वो खड़ा हो जाएगा, फिर आप बोलोगे रन तो वो रन करने लग जाएगा। ठीक है, ये सारी डॉग के ना एबिलिटी है इस चीज़ को कैच करने की। तो ये सब बेसिक चीज़ होती है जो डॉग ईजिली अंडरस्टैंड कर लेते हैं। और इवन जो डॉग्स होते हैं वो कम से कम 100 वर्ड से भी ज़्यादा वो लर्न कर लेते हैं। ठीक है, द इंसेक्ट। अब 17 चैप्टर है ये, क्या नाम है इसका, द इंसेक्ट। इसमें कीड़ों के बारे में क्या रखा है। इंसेक्ट्स आर स्मॉल वर्टिब्रेट क्रिएचर्स that have a shorter lifespan than most of the species on Earth. Insects are everywhere on land, flying in the air and in the deep water as well. जो इनवर्टिब्रे होते हैं क्रिएचर्स होते हैं, इनवर्टिब्रे मतलब ऐसे जानवर जिनके पास बैकबोन नहीं होती है। ठीक है, जो ऐसे एनिमल्स होते हैं वो छोटे होते हैं, इनके पास बैकबोन नहीं होती है और जो उनकी जो लाइफ होती है वो ज़्यादा कम होती है। ठीक है, जैसे हम ह्यूमन बींग्स से ज़्यादा कितने टाइम जी पाएंगे हम, 90 या फिर 100 ईयर्स तक जी पाएंगे, या उससे ज़्यादा कुछ हो जाते हैं जैसे 105, है ना, बहुत रेयर केस होता है वो। जो इंसेक्ट होता है इनका जीने का जो टाइम पीरियड होता है बहुत ज़्यादा कम होता है बाकी स्पीसीज से हम कंपेयर करें तो। जो इंसेक्ट होते हैं, जो कीड़े होते हैं, ये आपको हर जगह मिलेंगे, चाहे लैंड हो, चाहे हवा हो या फिर पानी के अंदर हो।
जो आपको हर जगह देखने को मिलेंगे। राइट द करेक्ट नंबर्स ऑफ द इंसेक्ट अगेंस्ट देयर नेम्स, वन हैज़ बीन डन फॉर यू। तो यहाँ पे आपको बॉक्स दे रखा है सामने, ठीक है, ये बॉक्स दे रखा है, आपको इसमें नंबर लगाना है कौन से नंबर पे कौन सा इंसेक्ट हमारा है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या है, दिस इंसेक्ट कैन कैरी 50 टाइम्स इट्स ऑन बॉडी वेट। ये एक ऐसा इंसेक्ट है जो अपना 50 टाइम्स अपना बॉडी वेट, 50 टाइम्स कोई चीज़ अपना ही बॉडी वेट अपने ऊपर रख लेगा तो उसको भी आराम से कैरी करके चल सकता है। एंड दे विल इवन वर्क टूगेदर टू मेक मूव बिगर ऑब्जेक्ट एज अ ग्रुप। और उसके अंदर इतनी ज़्यादा क्षमता है कि वो किसी और इंसेक्ट के साथ ग्रुप में मिलकर किसी एक बड़ी चीज़ को भी अपने साथ लेकर चल सकता है। तो क्या क्या ये है एंट, मतलब चींटी। जो चींटी होती है अपने से भी 50 टाइम्स का वेट वो अपने बॉडी पर कैरी करके चल सकती है। और कोई भी बड़ी चीज़ हो, कोई भी बड़ा ऑब्जेक्ट हो तो वो ग्रुप में मिलकर उसको उठाकर लेकर जा सकती है। ये है एंट, ठीक है। यहाँ पे हमने एंट में डाल दिया नंबर 1। अब सेकंड नंबर पे क्या है, दे आर स्मॉल blood sucking insect that live in cracks and crevices in and around beds। तो क्या बोला गया है इसमें, ये एक ऐसा इंसेक्ट है जो स्मॉल ब्लड सकिंग इंसेक्ट है, मतलब ये खून चूसता है, ये सक करता है खून को। और कहाँ पर रहता है, क्रैक्स एंड क्रीविसेस इन एंड अराउंड बेड्स। जो हमारा जो बेड होता है, ठीक है, वहाँ पर या उसके आसपास जितने भी क्रैक बने होते हैं या फिर दरार बनी होती है दीवार पे या फिर कहीं भी हो सकता है वो, तो वहाँ पर ये छुपकर बैठे रहते हैं। दे क्रॉल आउट एट नाइट एंड बाइट एक्सपोज स्किन टू फीड ऑन ब्लड। तो जब रात हो जाती है तो ये बाहर निकल जाते हैं और हमारी स्किन जो होती है उस पर वो अटैक कर देते हैं, हमारा खून वो सक कर लेते हैं, ठीक है। आया समझ में, इसका नाम है बेड बग, इसका नाम है बेड बग, ठीक है। ये छोटा सा स्मॉल सकिंग इंसेक्ट होता है जो कोई भी दरार बनी होती है आसपास या बेड के पास या बेड के अंदर कहीं भी, तो वहाँ पे वो जाके रहता है और रात के टाइम पे ये बाहर निकल कर हमारी स्किन पर वो आके बैठ जाता है और हमारा जो ब्लड होता है उसको सक कर लेता है। 3 नंबर पे क्या है, ये हमारा बी मतलब मधुमक्खी। They are fabulous flyers. They fly at a speed of around 25 km per hour and beat their wings 20 times per second. जो बी होती है वो क्या करती है, एक फेबुलस फ्लायर्स है, मतलब सबसे अच्छे से तरीके से वो फ्लाई करती है। दे फ्लाई एट अ स्पीड ऑफ अराउंड 25 किलोमीटर पर आवर। जब वो फ्लाई करती है तो एक घंटे में उसकी पर घंटे के हिसाब से उसकी स्पीड होगी 25 किलोमीटर। एंड बीट देयर विंग्स 200 टाइम्स पर सेकेंड। और एक सेकंड में ही वो 200 टाइम्स क्या करती है, अपने विंग्स को वो हिलाती है। एक सेकंड के अंदर ही वो अपने विंग्स को 200 टाइम्स वो हिला सकती है। कौन है ये है बी, ठीक है। अगला है, ये इसका नाम है बीटल। दे आर द मोस्ट कॉमन टाइप ऑफ इंसेक्ट। दे ईट एनिमल वेस्ट एंड प्लेइंग अ क्रिटिकल रोल इन फूड चेन। ये क्या है, ये बहुत जगह कॉमन है इंसेक्ट ये, और ये जो एनिमल का जो वेस्ट होता है उसको ये खाती है और सबसे अच्छा प्ले करती है रोल कहाँ पर, फूड चेन में। फूड चेन क्या होता है कि मतलब फूड चेन जैसे कि मान लेते हैं कि पहले कुछ फूल है, ठीक है, इस पे बटरफ्लाई आ जाती है,
ठीक है, बटरफ्लाई क्या काम करेगी, जो खून के अंदर जो रस होगा, जो नेक्टर होगा, उसको वो सक करेगी, चूसेगी। ठीक है, अब इस बटरफ्लाई को कौन खा लेगा, फ्रॉग खा लेगा। अब फ्रॉग को कौन खा लेगा, स्नेक। स्नेक को कौन खा लेगा, ईगल, है ना। ये एक फूड चेन बनी हुई है कि ये इसको खाएगा, फिर ये इसको खाएगा, फिर ये इसको खाएगा, फिर ये इसको खाएगा। तो ये पूरा एक प्रोसेस बना हुआ है जिसके वजह से एक पूरा हमारे प्लेनेट में पूरा ये बैलेंस बना रहता है। ठीक है, जो ये बीटल है ये फूड चेन में बहुत बहुत इम्पोर्टेंट रोल प्ले करती है। जो छोटे छोटे जो एनिमल के जो वेस्ट होते हैं उसको ये खा लेती है। फिर इस बीटल को कोई बड़ा एनिमल खा लेता है, फिर उस एनिमल को और बड़ा एनिमल्स खा लेता है। तो ऐसे ये पूरी एक फूड चेन बनी हुई है। 5th नंबर पे क्या है, ये है लेडी बर्ड। During flight, the wings of this insect will beat a staggering 85 times per second. तो क्या बोला गया इसमें, it can fly at speed of 24 किलोमीटर पर आवर। जो ये लेडी बर्ड है वो एक सेकंड में 80 टाइम्स अपने विंग्स को वो हिलाती है। ठीक है, और जो ये उड़ती है 1 घंटे में 24 किलोमीटर पर आवर से वो घूमती है, मतलब 1 घंटे में 15 माइल्स तक वो चली जाएगी। ठीक है, कौन है वो, लेडी बर्ड। 6 नंबर पे क्या है, ये है ग्लास ऑफर, जिसमें ये स्टिक इंसेक्ट, इसका नाम है स्टिक इंसेक्ट। These insects are named so for their ability to camouflage into body plant wherever they feed. जो ये स्टिक इंसेक्ट होता है क्या करता है, इसके अंदर एक एबिलिटी है कैमोफ्लेज, मतलब कि अपने आसपास इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग अपने आप को ढाल लेना। जैसे गिरगिट होता है ना, जैसे आसपास इन्वायरमेंट के उसको लगता है कोई खतरा है तो वो उस टाइप का जहाँ वो बैठा होता है कि उस टाइप का वो कलर चेंज कर लेता है अपने आप का। सेम उसी तरीके से जो स्टिक इंसेक्ट है ये भी अपने आप को प्लांट के अंदर, जो प्लांट कैसे कलर के होकर ग्रीन कलर के होकर उसके अंदर अपने आप को छिपा लेती है, उसके अकॉर्डिंग अपने आप को अपने सराउंडिंग के हिसाब से वो ढाल लेती है, वहीं पर ही अपना जहाँ उसको वहीं पर ही अपना खाना वो ढूंढती है। ठीक है, जहाँ उसका चारा होता है वहीं पर ही वो अपने आप को सराउंडिंग के हिसाब से ढाल देती है और फिर उस अपने चारे जो भी उसका चारा होता है, कोई भी छोटा इंसेक्ट हो गया उसको वो वहाँ पे खा लेती है। तो 7 नंबर पे क्या है, ये है बटरफ्लाई। They have been around since the Jurassic period. That makes them about 200 million years old. जो ये बटरफ्लाई है माना जाता है जब जुरासिक पीरियड का, जब ये डायनासोर का पीरियड था, तो माना जाता है ये जो बटरफ्लाई है ये उसी टाइम से ही आज तक हमारे यहाँ पे इसकी जो जनरेशन, इसकी जो प्रजाति है जब से इसकी यहाँ पे पाई जाती है। ठीक है, जब से इसकी प्रजाति जो है यहाँ पे आपको देखने को मिलती है और इसलिए इसको बोला जाता है ये 200 मिलियन ईयर्स ओल्ड है। ठीक है, 200 मिलियन पीरियड भी 200 मिलियन ईयर पहले था। अब है 8, ये है मॉस्किटो। ठीक है, देयर आइज आर मेड ऑफ 600 लेंसेज एंड कैन सी अल्ट्रावायलेट लाइट। जो ये मॉस्किटोस होता है इसके आइज में 600 लेंसेज लगे हुए हैं और जिसकी वजह से अल्ट्रावायलेट लाइट होती है, जो सन से रेज निकलती है ना, जो हम जैसे इंसान नहीं देख सकते वो ये देख लेता है। और ये जो अल्ट्रावायलेट रेज होता है ये पानी का प्यूरिफिकेशन के लिए भी इसकी हेल्प की जाती है। तो जो मॉस्किटोस होती है ये इसको ईजिली देख लेता है। ठीक है, इसके साथ हमारी सीरीज बन गई यहाँ पे। एंट 1 नंबर पे है, बी 3, बीटल 4, बेड बग 2, बटरफ्लाई 7,
लेडी बर्ड 5, मॉस्किटो 8 और स्टिक इंसेक्ट 6। ठीक है, ये अगर दोनों चैप्टर्स आपको अच्छे से रीड करना है। ठीक है, अब मंडे को मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। अपना ध्यान रखिएगा। तो थैंक यू।